बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट काली राज्य में प्रबल वर्षा यही 7 जिले में झड़ पवन सहित वर्षा नहीं अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग। तेज पानीपाग को नहीं बड़ खबर तातिर मिल आश्वस्ति कमिब खरा गुड़गुड़ी राज्य में कालबैशाखी होगा नहीं पूर्वानुमान कर आंचलिक पानीपाग विभाग हेले तातिर ब्रेक लगाइब कालबैशाखी वर्षा आसंता काली बदल पाग बंगोपसागर अंचल में गुरुचाप रही बदल पानीपागर मिजाज राज्यर किसी जिले में भयंकर कालबैशाखी वर्षा हो वज्रपात पवन कुआपथर वर्षा नहीं अलर्ट जारी कर विभाग एने आकलन कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विभाग केन्द्र राज्य में हो वर्षा कमिब तापमात्रा कमिब गुड़गुड़ी ए राज्य आसंता काली आरंभ हो प्रबल वर्षा हठात बदल पाग भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते 20 ରୁ 22 तारिख जाए कालबैशाखी प्रभाव सर्वाधिक रहिबो तेबे 19 ରୁ प्रबल वर्षा हेबो 19 तारिख ରୁ 22 तारिख जाए राज्य में कालबैशाखी वर्षार संभावना देखा मिल किसी स्थान में वज्रपात वर्षा किसी स्थान में कुआपथर माड़ सहित बहिबा पवन पानीपाग विभाग मुताबक 20 ରୁ 22 तारिख जाए कालबैशाखी अधिक प्रभाव देखा मिल राज्य में ओडिशा उपकूलस्थ बंगोपसागर अंचल में गुरुचाप प्रभाव में राज्य को प्रचुर जलीय बाष्प प्रवेश कर ओडिशा उपकूलस्थ बंगोपसागर अंचल में गुरुचाप प्रभाव में राज्य मध्य को प्रचुर जलीय बाष्प प्रवेश और उत्तप्त वायुमंडल संस्पर्श आसवा सहित उपरिभाग में निम्न चाप रेखार उपस्थिति ही कालबैशाखी अत्यंत अनुकूल हो जहाँ उत्तप्त वायुमंडल संस्पर्श आसवा पर झड़ पवन सांग को वर्षा कराइब या सहित उपरिभाग में निम्न चाप रेखार उपस्थिति कालबैशाखी अत्यंत अनुकूल हो फल 19 रे सुंदरगढ़ केन्दुझर ढेंकानाल जाजपुर भद्रक बालेश्वर मयूरभंज में झड़ पवन सहित वर्षा संभावना नहीं येलो अलर्ट जारी कर पानीपाग विभाग 20 रे कालबैशाखीर विस्तृति बढ़ 21 और 22 दुई दिन धरी सर्वाधिक वर्षा सहित सारा ओडिशा रे यार प्रभाव देखा मिले बोली पानीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका कहते सेपटे मार्च अधारे आकाशरू निया बर्षुछे राज्य रेकर्ड करुछि ताते क्रमागत द्वितीय दिन पर गतकाली बौद्ध थिला देशर सबुठारु उत्तप्त सहर गतकाली बौद्धर तापमात्रा थिला 43.6 डिग्री सेल्सियस 42 डिग्री सहित झारसुगुड़ा पालट थिला देशर द्वितीय उत्तप्त सहर आंचलिक पानीपाग केन्द्र कहिछि राज्य में आज भी असह्य ताती लाग रहिबो कलबल करने सहित यह दृष्टि रखी आज 3 जिले में यथा झारसुगुड़ा संबलपुर और कलाहांडी को रेड अलर्ट जारी करथिला विभाग तेज एसत सिवियर हिट वेव नहीं सतर्कता सूचना जारी कर तेज आपण मैंने सब क्यों जिलूर भिड देखुं आमको छोट कमेंट माध्यम जनवाक अनुरोध।